मित्रों नमस्कार। मैं डॉक्टर अशोक अयोध्यावासी यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। इस वीडियो में मैं चर्चा करूंगा पुरानी खांसी की। कई लोगों को बहुत समय से खांसी आ रही होती है, पीला पीला कफ गिरता है, पाचन क्रिया मंद हो चुकी होती है। उसके लिए एक बड़ा साधारण सा नुस्खा आपके सामने रखना चाहता हूँ। एक निवेदन करूँगा कि अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें, जिससे मेरे वीडियोज़ आप तक तुरंत पहुँचते रहें। तो अगर खांसी पुरानी है, बहुत समय से आ रही है, साल 2 साल 3 साल से, कफ पीला पीला गिर रहा है, पाचन क्रिया मंद हो गई है, तो आप इसमें अजवाइन का अर्क अजवाइन आपको किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर पर मिल जाएगा और उसको 25 से 30 ml की मात्रा में सुबह शाम गर्म पानी के साथ में सेवन करें। इससे आपको खांसी में भी आराम मिलेगा, कफ पूरी तरह से निकल कर के बाहर हो जाएगा, पाचन क्रिया जो आपकी मंद पड़ी है उसमें भी आपको आराम मिलेगा, खुल के भूख लगने लगेगी। सांस की कोई दिक्कत है उसमें भी आपको अच्छा आराम मिलेगा। बड़ी साधारण सी दवा है। अजवाइन का यह प्रयोग करके देखें और आपको लाभ मिले तो दूसरों को भी बतावें। अर्क अजवाइन आयुर्वेदिक दुकानों पर बहुत आसानी से उपलब्ध है। आप नोट कर लें, अर्क अजवाइन के सुबह शाम सेवन करने से पुरानी खांसी जिसमें पीला पीला कफ निकलता है और पाचन क्रिया मंद हो चुकी है, उसमें निश्चित रूप से आराम मिलेगा। तो अगर आपको लाभ मिले तो ये मेरा निवेदन है कि अपने विचार कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। एक फ़ोन आया हुआ है, मैं देख लूँ। हेलो, हाँ जी बोलें। अच्छा, मैं एक वीडियो बना रहा हूँ, अभी 5 मिनट में आपको इसी नंबर पर रिंग करता हूँ। हाँ, आप मुझे नंबर दें, आप उसी नंबर से फ़ोन किया करें जिससे बात हो सके। हाँ 98 हाँ 98 हाँ ठीक है। मैं अभी आपको 5 मिनट में रिंग करता हूँ। ठीक है, मैं 5 मिनट में आपको रिंग करता हूँ। ठीक। तो मित्रों, अगर आप पुरानी खांसी से परेशान हैं तो इस औषधि का सेवन करें और लाभ लें। इसी के साथ में मैं अपनी बात समाप्त करता हूँ और साथ में ये भी कहता हूँ कि अगर आपको कुछ भी पूछना है तो कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ लें। अगले वीडियो में आपकी समस्या शामिल करूँगा और आपको अपना जवाब मिल जाएगा। जय धन्वंतरी, जय आयुर्वेद।